Hello everyone, in this segment we'll discuss about one of the extended features of VHDL language, that is called as VHDL functions. Now friends, in case of combinational or sequential circuit, there must be some cases in which we need to return single values of the given functions, or we have to write multiple subprograms. So in that case we can use the terminology called as functions. Let us see it, what do we mean by VHDL. Here it is. Basically, this function executes a sequential algorithm and it returns a value. Now, it is used to return a single value. So, whenever we have written any code and if it is expected to return a single value to the calling function, we can use subprogram, that is called as function. Here, the return must always be a variable, that is an essential condition. So, we have to define the term called as variable also. Now, what it does? Basically, VHDL lets us define subprograms using functions. Now, these subfunctions are used to improve the readability and to exploit the reusability of VHDL code. That means, instead of writing the same code repeatedly, we can use the concept of function and we can return its single value to the all calling functions. So, in this way, one can define the term called as VHDL function. Now, let us see how can it function. Here it is. I have written the statement as functions because we are defining function. Then we'll write the function name and we'll define the formal parameter list. Now this formal parameter list is nothing but the input terms and output terms that are being required. So those terms we can define in case of formal parameter list. Uske baad mein hum likhenge return, because hume ek value return karni hai, so we are writing it as return and type is. Ab ye type ho sakta hai bit or bit vector. So it depends upon the function or the circuit which you are defining. ये होने के बाद हम उसको initialize करेंगे by writing the statement called as begin. Then we'll write the sequential statements. जो हमारे पास statements हैं, जो हमारे पास logic equations हैं, वो सब हम इसमें use करेंगे. Then हम लिखेंगे return statement. That means किस statement को हमें return करना है या फिर उस value को return करना है. और उसके बाद में हम इसको करेंगे end function. So this is going to be the syntax of defining the function. You can see it's quite easy. Function, define the function name and put the formal parameter list. Once it is over, hume likhna hai return, uska type kya hai. Baad mein hume sequential statements likhne hai aur return statement likhna hai. Ab hum iska ek example dekhte hai. Based on that, we'll define the VHDL function. Now here, we have to write a code or VHDL function for addition of 2-bit vectors. अब ये बिट वेक्टर कंसिडर अगर हम करते, इसका स्कीमेटिक कुछ इस प्रकार का है. हम 4-bit वेक्टर यूज कर रहे हैं, तो उसका फर्स्ट इनपुट आ जाएगा A3, A2, A1 और A0, और सेकंड इनपुट आ जाएगा B3, B2, B1 और B0. अब देखो, ये 2-bit वेक्टर का अगर हम एडिशन करते हैं तो उसका रिजल्ट आ जाएगा सम और कैरी. लेकिन इसमें हमें इनिशियली कैरी कंसिडर करना पड़ेगा, सी नॉट, उसको हम सी इन और इनिशियल कैरी भी बोल सकते हैं. और अल्टीमेटली इसका रिजल्ट आ जाएगा S0, S1, S2, S3 और जो फाइनल कैरी हो सकता है वो हो सकता है C4. यहाँ पर हम 4 फुल एड्रेस भी यूज कर सकते हैं. उसका इनपुट आ जाएगा 3 इनपुट्स एंड उसका आउटपुट आ जाएगा 2 आउटपुट्स. नाउ इस कंडीशन पे बेस्ड हमें डिफाइन करना है VHDL फंक्शन. तो हम इसको कैसे डिफाइन कर सकते हैं, लेट अस सी दिस वन. फर्स्ट हम लिखेंगे फंक्शन. फंक्शन का नाम है एडिशन 4, दैट इज एडिशन ऑफ 2-bit वेक्टर व्हिच इज 4-bit बेसिकली. ब्रैकेट में उसका फॉर्मल पैरामीटर लिस्ट है ए और बी. ये है इनपुट बिट वेक्टर, उसका लेंथ है 3 down to 0. सो इट विल हैव वैल्यूज फ्रॉम A3 टू A0 एंड B3 टू B0. और इनिशियल कैरी है, उसका नाम लिखा है हमने खाली कैरी, और वो है बिट, दैट इज अ सिंगल वैल्यू. ये हो जाने के बाद हमें लिखना है रिटर्न. अब क्या रिटर्न करना पड़ेगा, तो हमें 2 वैल्यूज रिटर्न करनी है, एक तो सम और कैरी का. तो बिट वेक्टर हमें हो जाएगा, क्योंकि हमें S3, S2, S1, S0 और कैरी इनको रिटर्न करना है, इसलिए हमने लिखा है रिटर्न बिट वेक्टर इज. बाद में हम डिफाइन करेंगे वेरिएबल्स. अब इसमें वेरिएबल कौन सा आ सकता है, तो वो वेरिएबल है कैरी आउट और C1, C2, C3. अब देख सकते हो राइट साइड के स्कीमेटिक में जो रेड कलर का सिंबलिक रिप्रेजेंटेशन लिखा है, C1 जो है उसका वैल्यू वेरिएबल है, वो चेंज हो जाएगा, मे बी 0 और 1 रह सकता है डिपेंडिंग अपॉन इनपुट कॉम्बिनेशन. तो उसको हमने डिफाइन किया है वेरिएबल एज सी आउट, व्हिच इज अ बिट, व्हिच बिलोंग्स टू बिट.
सिमिलरली इनिशियल कैरी का वैल्यू जीरो भी हो सकता है और वन भी हो सकता है, तो उसको भी हम लिखेंगे वेरिएबल सी इन एज बिट। ये होने आने के बाद हम लिखेंगे सम को, दैट इज वेरिएबल सम, उसका लेंथ है 4 डाउन टू 0। अब देखो ये 4 डाउन टू 0 है तो इसका वैल्यू आ जाएगा S4, S3, S2, S1 और S0। Why? Because जो फाइनल कैरी सी आउट आ जाएगा वो भी हमें इसके साथ ऐड करना पड़ेगा, तो इस वजह से पूरा सम हमने लिया है बीट वेक्टर 4 डाउन टू 0। ये डिक्लेरेशन वेरिएबल होने हो जाने के बाद हम लिखेंगे बिगिन स्टेटमेंट इनिशलाइज करने के लिए। अब जाएंगे हम लूप में, सो आई रिटन दिस एज अ लूप, कहाँ से कहाँ तक, फॉर आई इज इक्वल्स टू 0 टू 3, दैट मीन्स एवरी टाइम इट विल स्टार्ट फ्रॉम A1 B1 A2 B2 A3 B3। सो ये कंटिन्यूसली लूप एग्जीक्यूट करेगा और एडिशन करेगा। तो इस केस में हम जाएंगे फर्स्ट कैरी जनरेट करने के लिए, तो उसका एक्सप्रेशन हमारे पास है फुल एडर का C, और कैरी इज इक्वल्स टू होता है AB+BC+AC। सो इसी हिसाब से हम लिखेंगे AI AND CI और BI AND CI, इट इज एज गुड एज AB+BC+AC। इस एक्सप्रेशन से हम डिफाइन करेंगे कैरी को, उसके बाद में विल डिफाइन सम विच इज गिवन एज A XOR B XOR C। सो हम रेटा AI XOR BI XOR CI। अब आई का वैल्यू वेरी हो रहा है 0 to 3 के बीच में, सो एवरी टाइम वो लूप में इंसर्ट करेगा 0 to 3 का वैल्यू और वो जनरेट करेगा एक वैल्यू सी आउट का और दूसरा वैल्यू सम का। अब ये हो जाने के बाद हम रिटर्न करेंगे, क्या रिटर्न करेंगे, जो इनिशियल कैरी है इट शुड बी लेस देन और इक्वल्स टू सी आउट बिकॉज इट शुड नॉट एक्सीड द लिमिट ऑफ 0 and 1, सो वैल्यू वो रिटर्न हो जाएगा। आफ्टर दैट विल एंड द लूप, दैट इज एंड लूप लूप 1। ये हो जाने के बाद हम रिटर्न करेंगे सम को जो हमने ऊपर डिफाइन किया था, सम 4 शुड बी लेस देन इक्वल्स टू सी आउट। अब ये सम 4 क्या है, तो आप राइट साइड की स्कीमेटिक में देख सकते हैं S0 S1 S2 S3, दे आर द सम ऑफ इंडिविजुअल फुल एडर, और जो फाइनल कैरी जनरेट हो रहा है सी आउट C4 वहां पर का, इट इज नथिंग बट आर सम 4। सो आई रिटर्न सम 4 शुड बी लेस देन इक्वल टू सी आउट। ये हो जाने के बाद हम रिटर्न करेंगे सम को विच इज ए बिट वेक्टर 4 डाउन टू 0, एंड फाइनली हम एंड करेंगे फंक्शन को, सो दैट इज नथिंग बट एंड एडिशन 4। सो इन दिस वे वन कैन डिफाइन फंक्शंस फॉर एडिशन ऑफ 2 बिट वेक्टर्स। फ्रेंड्स, आई होप यू अंडरस्टूड दिस कंसेप्ट, थैंक यू वेरी मच।